तो गाइस बहुत लोगों का समस्या ये रहता है कि ये जो बीप साउंड कर रहा है, और ये बीप साउंड क्यों कर रहा है वो मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। कि ये देखो हमारा ये डीवीआर है और डीवीआर में अभी हार्ड डिस्क नहीं लगा हुआ है, और यहाँ डिस्प्ले पर भी आप चेक कर सकते हो नो डिस्क लिखा हुआ है, जिसके कारण ये बीप साउंड दे रहा है। तो दो रीज़न होता है कि अगर हार्ड डिस्क लगा हुआ है तो हार्ड डिस्क ख़राब हो सकता है, या फिर उसमें होता है कि डिस्क इरर, जस्ट लाइक कि कभी कभी ओवर राइट भी लेता है, वो आपका अगर ऑफ हो जाता है जिसके कारण भी ये बीप साउंड करता है। तो या तो आप चेक कर ले कि उसका हार्ड डिस्क ख़राब है, नहीं तो अगर आपको मेनली इससे इरिटेटिंग हो रहे हैं तो यहाँ से जाकर आप बंद कर सकते हैं। जैसे ये देखो नो डिस्क में आपका दिखा रहा है, इसमें आपका बजर बजता है, फिर आपका डिस्क इरर में लो स्पेस, तीनों फॉर्मेट में आपका बजर ऑन रहता है। तो ये बजर आप यहाँ से हटा सकते हैं।